ये है वो एनिमल जिसका गुस्सा आपको इस दुनिया से रुखसत करवा सकता है। हिप्पो नामी ये एनिमल पानी में स्विम या फ्लोट नहीं करता, बल्कि ये तो पानी में चल और दौड़ सकता है। इसका पूरा नाम यानी कि हिप्पोपोटेमस एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब है रिवर हॉर्स। ये दरिया की तह को अपने पाँव की मदद से धकेलते हुए पानी में चल और दौड़ सकता है। इनकी बॉडी पर मौजूद रेड फ्लूइड इनका पसीना हरगिज नहीं, बल्कि इनकी स्किन में मौजूद स्पेशल ग्लैंड्स कलरलेस ऑयली फ्लूइड सेक्रेट करते हैं, जो कि कुछ मिनट्स बाद रेड और फिर ब्राउन रंग में चेंज हो जाता है, जिसे ब्लड स्वेट कहा तो जाता है, मगर ये इनका पसीना नहीं। इनके पास तो ट्रू स्वेट ग्लैंड्स मौजूद ही नहीं। ये फ्लूइड इन्हें यूवी रेस और बैक्टीरिया से बचाता है। हिप्पो इस कदर अग्रेसिव है कि हर साल अफ्रीका में तकरीबन 500 लोग इन्हीं की वजह से जान की बाजी हार जाते हैं।